अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बुखारी की हदीस से हमें ये पता चलता है कि हमें जो जमाई आती है वो शैतान की वजह से आती है, क्योंकि शैतान नहीं चाहता हम कोई भी अच्छा काम करें। तो जब भी हमें जमाई आती है तो हमें आलस आता है, और जब आलस आता है तो हम कोई भी अच्छा काम करने में कमी कर देते हैं। तो हमें जब भी हमें जमाई आए तो हमको अल्लाह से पनाह मांगनी है कि या अल्लाह, मैं शैतान की शर से पनाह मांगती हूँ, और बोलना है आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, और अस्तगफिरुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम।